हेलो गाइस, हम वेलकम टू यू ईयर। आज हम बताने वाले हैं बुगाटी कहाँ मिलता है और सुपर बाइक कहाँ मिलता है। अगर कितना गन कहाँ मिलता है हम बताने वाले हैं आज। तो चलते हैं, पहले बुगाटी लेने चलते हैं। इधर से सीधा सीधा ये गाड़ी। अरे तो हम पहुंच गए हैं। तो हम बुगाटी ले लिए। सुपर बुगाटी ये रहा। अब हम आपको खाने वाले हैं बाइक, सुपर बाइक दिखा, सुपर कार, सुपर बाइक। तो हम लेने जा रहे हैं सुपर बाइक। तो यहाँ से सीधा, अरे नदी क्यों आ गया, सीधा सीधा जाना है। अरे कार तो उल्टे हो रहा है। चलो हम सीधा सीधा चलते हैं। हम पहुंचने वाले हैं अभी सुपर बाइक लेने। तो हम ये क्यों आ गया, इधर से हमको जाना है। चलो तो हम यहाँ से सीधा सीधा चलते हैं। तो चलते हम बाइक लेने, सुपर बाइक लेने से चलते हम। तो आप देख ही सकते हो कि यहाँ तीन बाइक खड़े हैं, सुपर बाइक। पहला तो ये जो मेरे हाथ पे है गन, वो सुपर गन है। तो ये देख सकते हो वाइट सन गन है। तो ये देख सकते हो आप कि ये येलो कलर का और रेड कलर का, और ये भी येलो कलर का। तो हम सुपर बाइक फुल स्पीड इसका 220 है। तो हम अपने घर चलते हैं अब।